हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू यूनिक फार्मेसी स्टडी। सो फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं इस आस्था एंड डीएक्स सिरप के बारे में। दोस्तों, यह सिरप एक कफ सिरप है जो कि खांसी, सर्दी, जुकाम और बंद नाक तथा इसके साथ जो है एलर्जी के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, जिसमें उपयोग की जाती है। जैसे कि आँखों में रेडनेस हो गई, आँखों से पानी आना हो गया, छींक आना हो गया या फिर नाक में पानी आना हो गया इत्यादि। इस प्रकार के आपको सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें जो मेथॉर्फेन हाइड्रोक्लोराइड पड़ा है, जो कि 15 mg पर 5 ml में पड़ा होता है। दोस्तों, इसमें जो दूसरा कंपोजिशन पड़ा है वो क्लोरफेनिरामाइन मिलिएट पड़ा है, जो कि 2 mg पर 5 ml में होता है। दोस्तों, इसके बाद जो तीसरा इसमें कंपोजिशन पड़ा है वो फेनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg पर 5 ml में पड़ा होता है। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं इसको किस कंपनी ने बनाया। तो दोस्तों, इसको जो है मैनकाइंड फार्मा कंपनी बनाती है और इसका यह जो है लगभग 30 डिग्री टेम्परेचर में रखा जाता है। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो यह आपको लगभग 102 रुपये की 100 ml की बॉटल मिल जाएगी। तो और दोस्तों, इसमें ये देखिए लिखा है शुगर फ्री। यह जो सिरप है वो शुगर फ्री भी है। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके यूज़ के बारे में कि इस सिरप का उपयोग कब कब करना चाहिए। तो दोस्तों, इस सिरप का उपयोग सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी इत्यादि में उपयोग किया जाता है, या फिर दोस्तों एलर्जी के सिम्टम्स हो गए, जैसे आँखों से पानी आना हो गया, छींक आना हो गया, आँखें लाल, रेडनेस, आँखों में रेडनेस होना, या फिर नाक में बहना, या फिर गले में इरिटेशन होनी, इस तरह के सिम्टम्स या एलर्जी के सिम्टम्स में इस सिरप का उपयोग किया जाता है, डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। तो दोस्तों, यह सिरप जो है दिक्कत के हिसाब से डॉक्टर उसे प्रेस्क्राइब करता है। जिस हिसाब से दिक्कतें होती हैं उस हिसाब से इस सिरप का उपयोग करना चाहिए और डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ही इस सिरप का उपयोग करें। तो दोस्तों, और इससे पहले यूज़ करने से पहले इसको एक बार शेक ज़रूर कर ले। इसमें ये देखिए लिखा है कीप आउट रीच चिल्ड्रेन, मतलब बच्चों से दूर रखें, और शेक विल बिफोर यूज़, मतलब हिलाने के बाद ही इसका यूज़ करें। तो बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि इसको लेने के बाद क्या कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिलते हैं हमको। तो दोस्तों, इसको लेने के बाद कुछ साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि नोज़िया हो गई, वोमिटिंग हो गई, या फिर स्टमक पेन हो गया, या फिर कॉन्स्टिपेशन हो गया, या हेडेक हो गया। इस तरह के आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। अगर किसी तरह का आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो तुरंत आप इसका उपयोग करना बंद करें और अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। सो दोस्तों, यही थी आज की वीडियो। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा के अपना पैर जरूर दिखाएं। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।